قال الله تبارك وتعالى في سورة النور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم في بيوت أذن الله أن ترفع وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا ولو كمفعص قطات بنى الله له بيتا في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم برادران اسلام پردہ نشین خواتین ملت خطبہ مسنہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ النور کی آیت نمبر 36 کا ایک ٹکڑا پڑھا ہے اللہ تبارک تعالی نے سورۃ النور میں آیت النور کے بعد سورۃ النور میں آیت النور کے بعد آیت النور یعنی اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نور کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا اللہ نور السماوات والارض اللہ تبارک تعالیٰ آسمان اور زمین کا نور ہے یعنی اللہ تبارک تعالیٰ آسمان اور زمین کو منور کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے نور کی آیت کے تذکرے کے بعد سورۃ النور میں آیت النور کے بعد فوراً اپنے گھروں کا تذکرہ کیا ہے فرمایا فی بیوت اذن اللہ ان ترفع اللہ تعالیٰ کے ان گھروں کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ یہ حکم دیتا ہے اللہ یہ تمہیں کہتا ہے اللہ کے گھروں کو اونچا کرو اللہ کے گھروں کا نام اونچا کیا کرو اللہ کے گھروں کے نام اللہ کے گھروں کو اونچا کرو کیا مطلب ہے فی بیوت اذن اللہ ان ترفع اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہتا ہے جس طرح سے سورۃ النور میں اللہ تعالیٰ نور السماوات والارض ہے آسمان اور زمین کو منور کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے لہذا اللہ کے گھروں کو تم لوگ نور کا مرکز بنایا کرو نور کا مرکز بنایا کرو اللہ کے گھروں سے نور پھیلنا چاہیے ہر طرح کا نور اللہ کے گھروں سے توحید کا نور پھیلنا ہے اللہ کے گھروں سے رسالت کا نور پھیلنا ہے اللہ کے گھروں سے تعلیم و تربیت کا نور پھیلنا ہے اللہ کے گھروں سے بہترین طریقے سے علم کی روشنی پھیلنی ہے اللہ کے گھروں سے اپنوں کے اندر نور پھیلنا ہے اللہ کے گھروں سے غیروں کے اندر نور پھیلنا ہے اللہ کے گھروں سے نوجوانان قوم و ملت کے درمیان نور پھیلنا ہے اللہ کے گھروں سے بوڑھوں کے اندر عورتوں کے اندر بچوں کے اندر ہر ایک کے اندر نور پھیلنا ہے یہاں سے خدمت خلق کا نور پھیلنا ہے یہاں پر تعلیم و تعاون کا نور پھیلنا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہی پیغام دیا ہے اور واقعی معنی میں اس قرآن آیت کی تفسیر نبی کی یہ حدیث کرتی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور مجمع الزوائد میں ابن الحیثمی نے اس روایت کو صحیح قرار دیا کہا کہ اس کی راوی سب موثوق ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کہتا ہے حدیث قدسی کیا کہتا ہے حدیث غور سے سنیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے المساجد بیوت اللہ یہ مسجد اللہ کے گھر ہیں المساجد بیوت اللہ یہ مسجد اللہ کے گھر ہیں تدیء لأہل السماء آسمان والوں کو روشن کرتی ہیں کون یہ مسجدیں آسمان والوں کے لیے یہ مسجد ستارے ہیں کما تدیء النجوم لأہل الارض جس طرح سے زمین والوں کو آسمان کے ستارے سیارے روشنی دیتے ہیں زمین کے ستارے سیارے کون ہیں اللہ کے گھر مسجد ہیں اللہ اکبر حدیث بتا رہا ہوں یہ مسجدیں زمین کے ستارے ہیں جس طرح سے آسمان کے ستارے زمین والوں کو روشنی دیتے ہیں یہ زمین کے یہ مسجدیں آسمان والوں کو روشنی دیتے ہیں اور آئیے میں آپ کو اس حدیث کو سائنٹیفک اعتبار سے پروف کر کے دکھاؤں جو لوگ
फिजा में गए हैं, स्पेस में स्पेस का सफर किए हैं, फिजा और कायनात ने स्पेस में सफर किए हैं, उसमें याद रखिए अक्सर और बेशतर लोग वापस आने के बाद उनकी मेंटालिटी चेंज हुई है। कितने लोग मुसलमान हो गए, कितने लोग राहिब बन गए, दुनिया तर्क कर दिए, जाहिद और आबिद हो गए। हाँ, अभी कल ही की बात है, मैं पीयूसी फर्स्ट ईयर के बच्चों को पढ़ा रहा था उर्दू में, जो कर्नाटका गवर्नमेंट के उर्दू टेक्स्ट बुक है पीयूसी फर्स्ट ईयर के लिए, तो उसमें एक सबक है बुलेट ट्रेन, किस्सा बुलेट ट्रेन का। तो बुलेट ट्रेन के बारे में उन्होंने सारी तफसीलात बयान किए हैं और उस पर स्पेस के बारे में बयान करते हुए कहा कि स्पेस में जो भी गए और सितारे सैयारों के सफर करने के बाद आकर वो उसकी दुनिया चेंज हो गई है, और ये हकीकत है। क्यों जानते हैं? स्पेस में जो लोग गए वहां से सारी दुनिया, ये अर्थ है ना, जमीन, ये डार्क नजर आती है, तारीख नजर आती है, कुछ टिमटिमाते रोशनियां नजर आती है, टिमटिमाते रोशनियां नजर आती है, वो क्या है जानते हैं? मस्जिदें हैं, अल्लाह अकबर, मस्जिदें हैं वो। और काबा तो चमकता हुआ नजर आता है, दमकता हुआ तरक्षा नजर आता है काबा, और दुनिया की हर मस्जिद का ताल्लुक बोलो काबे से है। क्यों? इस मस्जिद का रुख किस तरफ है? इस मस्जिद का रुख, ये जो मेहराब आपने बनाया, किस तरफ बनाया है? काबे की तरफ। हर मस्जिद का ताल्लुक काबे से होता है, याद रखो। इसलिए जिस तरह काबा चमकदार है, हर मस्जिद गोया के चमकदार होती है। मस्जिद का ये मकाम मर्तबा मेरे भाइयों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मस्जिद को आबाद करने वाले ईमानदार हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नमा यअमुरु मसाजिदल्लाह मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। मस्जिदों को आबाद तो वही लोग करते हैं, मस्जिदों को आबाद तो वही लोग करते हैं जो अल्लाह पर यौम आखरत पर ईमान रखते हैं। अल्लाह पर यौम आखरत पर ईमान की अलामत है, मस्जिदों को आबाद करते हैं, मस्जिदों को आते जाते हैं, मस्जिदों के में नमाज पढ़ते हैं, मस्जिदों का ताउन करते हैं, मस्जिदों के लिए हमदर्द होते हैं, मस्जिदों के तय उनकी हमदर्दी होती है। यह आबाद करने का मतलब होता है कि मस्जिद के जिम्मेदार भी बने, मस्जिद के मुसल्ली भी बने, मस्जिद के खादिम भी बने, मस्जिद के इमाम भी बने, मस्जिद के बिहिखा भी बने, मस्जिद को ताउन करने वाले भी बने, ये सब के सब मस्जिद को आबाद करने में दाखिल है मेरे भाइयों। इसीलिए नबी ने फरमाया, जो इंसान किसी भी मस्जिद में 40 नमाज तकबीर तहरीमा के साथ पढ़ लेता है वो निफाक से बरी है। निफाक उसके अंदर नहीं हो सकता है, वो मुनाफिक नहीं हो सकता है, जहन्नम से आजाद हो जाएगा, जन्नत उसके लिए लाजिम है। हमने इसको सिर्फ मस्जिद नबवी के लिए खास कर दिया नहीं, किसी भी मस्जिद में 40 नमाज पढ़ लो तकबीर तहरीमा के साथ, ये फजीलत आपको मिल जाए। हाजिर निगरानी, ये मस्जिदें दुनिया के आबाद और कायम रहने की अलामतें। मस्जिद से जिनका ताल्लुक है, मोमिन की मिसाल और मस्जिद की मिसाल यूं है, मछली और पानी। हाँ, ये मस्जिद पानी है और मोमिन मछली है। मछली पानी के बगैर रह सकती है? नहीं। मोमिन की अलामतें ही है, मोमिन मस्जिद से ताल्लुक रखे बगैर उसको चैन नहीं आ सकता है, सुकून नहीं आ सकता है, सुकून मिल नहीं सकता है। उसकी रूह की गजा मस्जिद में है, बॉडी की गजा बाहर मार्केट में हो सकती है, दुकान में, कारोबार में और किसी इदारे में हो सकता है, लेकिन रूह की गजा कहां है बोलो? मस्जिद में है। और इंसान दो चीजों का पुतला है, इंसान दो चीजों का पुतला है, दो चीजों से मुरक्कब है, एक उसके जिस्म है और दूसरी उसकी रूह है। जिस्म को अल्लाह ताला ने मिट्टी से बनाया है, जिस्म की हर जरूरत मिट्टी पे रखी है, खाना पानी गजा हवा सब कुछ, आखिरकार जिस्म को कहां जाके मिलना है? मिट्टी में मिलना है। रूह को अल्लाह ने कहां से भेजा है? जब मां के पेट में बच्चा 4 महीने का होता है, अल्लाह ताला फरिश्ते के जरिए से रूह को भेजता है, जाओ रूह फूंक के आ जाओ। रूह आने के बाद रूह की गजा भी अल्लाह ताला ने आसमान से इंतजाम किया है। रूह की गजा क्या है? कुरान, जिसके बारे में अल्लाह ने फरमाया, इन्ना अंजलना रूहन इलैका, आए नबी, इन्ना अंजलना रूहन इलैका, हमने आपकी तरफ एक रूह को नाजिल किया है। क्या रूह? कुरान।
قرآن یہ روح کی غذا ہے, حدیث یہ روح کی غذا ہے, عبادت یہ روح کی غذا ہے, اذکار یہ روح کی غذا ہے, عبادت یہ روح کی غذا ہے. یہ روح کی غذا آپ کو کہاں ملے گی؟ مسجد میں آؤ, مسجد میں آؤ, یہاں روح کی دنیا ہے, روح پرواز یہاں پر منظر ہوتا ہے. اللہ اکبر. حاضر نگرامی, مومن کی مثال مچھلی کی ہے اور مسجد کی مثال پانی کی ہے, اور جس کا تعلق مسجد سے ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دنیا اور آخرت دونوں کو سوار دیتا ہے. حضرین, پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, کیا بہترین حدیث ہے, دیکھو. کہا کہ دیکھو, اِنَّا لِلْمَسَاجِدِ اَوْتَادًا, مسجد کے کچھ ستون ہوتے ہیں, مسجد کے کچھ میخ کی طرح ہوتے ہیں, اوتاد میخ کی طرح لوگ ہوتے ہیں. موقع ملے مسجد آ گئے, فرصت ملی مسجد آ گئے, مسجد میں چمٹے رہتے ہیں, مسجد میں آنا جانا ہوتا ہے, مسجد کی خدمت کرتے ہیں, مسجد کی تعمیر و تربیت کی فکر کرتے ہیں, مسجدوں کو آباد کرنے کی فکر ہوتی ہے. ایسے لوگ مسجد کے لیے کیل اور میخ کی طرح ہے. اور جب حدیث یہ ختم نہیں ہوئی, آگے کہا کہ جب وہ کسی وجہ سے باہر سفر پہ نکل جاتے ہیں تو فرشتے ان کی حفاظت کرتے ہیں. اللہ اکبر. اگر وہ بیمار ہو جائے, مسجد نہ آ پائے, تو فرشتے ڈھونڈ کے ان کی عادت کے لیے جاتے ہیں. اللہ اکبر. اگر وہ روزی روٹی کے سلسلے میں پریشان ہے, اللہ تعالیٰ اس کو روزی روٹی بہم پہنچاتا ہے. سبحان اللہ. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آیت النور کے بعد جو فی بیوتن اذن اللہ ان ترفع, مسجدوں کا ذکر کیا, آگے فرمایا رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع, اللہ کے نیکوکار بندے, ان کو تجارت غافل نہیں کر سکتی ہے, خرید و فروخت غافل نہیں کر سکتے ہیں. موقع ملتے ہی اللہ کے گھر کو آتے ہیں, کاروبار کے لیے نکل جاتے, تب بھی اللہ ساتھ دیتا ہے, وہ باہر جاتے اللہ ساتھ دیتا ہے, روزی روٹی کا انتظام بھی فرماتا ہے. اللہ اکبر. مسجد کی واحد جگہ ہے, کوئی بھی مسافر ایک سے دو بار نیا چہرہ نظر آئے, تیسری نماز میں کوئی بندہ پوچھے گا السلام علیکم, بھائی صاحب کہاں سے آئے ہیں, کہاں سے آئے, کھانا کھائے, نہیں مسافر ہے, چلو کھانا کھلا دیتے. اللہ اکبر. اللہ روزی روٹی دے دے. وہی آپ غیروں کے عبادت گاہوں کے پاس جا کر چکر کاٹو, نہیں ملے گا. یہ اللہ کے گھر کی برکت ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا یہاں سے انسان کی روزی روٹی کا انتظام بھی ہوتا ہے. اللہ اکبر. مسجد کا آپ کو کیا کیا فضیلتیں میں گناؤ. نبی نے کیا فرمایا کہ دیکھو, قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کعبے کو ڈھا نہ دیا جائے. قیامت کے قریب کعبے کو ڈھا دیا جائے گا, اور کعبے کو ڈھا دیا جائے گا, اس سے پہلے کعبے سے تعلق رکھنے والی ساری مسجدوں کو ختم کر دیا جائے گا. مسجدوں کا وجود دنیا کے وجود کی علامت ہے. مسجد ختم دنیا بھی ختم. یاد رکھو, آج جو سازشیں ہو رہی ہے, جس علاقے میں مسجد نہیں ہے شیطان کا حملہ ہوتا ہے. نبی کی حدیث سن لے, نبی نے فرمایا, ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے, جس علاقے میں دو چار آدمی ہو اور وہاں مسجد نہ ہو, الا استعوذ علیہم الشیطان, شیطان ان پر حاوی ہو جاتا ہے, شیطان مسلط ہو جاتا ہے, شیطان ان کو جو چاہے استعمال کرتا ہے. جس محلے میں, جس علاقے میں مسجد ہے وہاں برائیاں کم ہوتی ہیں, جس علاقے میں ایریے میں مسجد نہیں ہے وہاں دیکھو برائیاں زیادہ ہوتی ہے. یہ اللہ کے گھر کی ضمانت ہے. اللہ کے گھر میں جو صبح شام آتا ہے, اللہ اس وقت کا آپ کے حساب نہیں لے گا. اللہ کے گھر آنے والے صبح شام اللہ کی ضمانت میں ہے, اللہ کی حفاظت میں ہے, اللہ ان کی حفاظت کرتا ہے, اللہ نگرانی کرتا ہے, اور اللہ کے گھر میں بتایا ہوا وقت بابرکت وقت ہوتا ہے. حاضر نگرامی, اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجدوں کی انہی گناہوں فضیلتوں کی بنیاد پر حکم دیا کہ مسجدوں کو تم آباد کرو, مسجدوں کی تعمیر کیا کرو, محلوں میں مسجدوں کی تعمیر ہونی چاہیے. دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ آئے, صحابہ اکرام کو کھانے کو کھانا نہیں, پینے کو پانی نہیں, پہننے کو کپڑا نہیں, رہنے کو مقام نہیں, جگہ نہیں. ہاں, آپ نے بھائی چارگی فوراً کرا دی, ان کے ظاہری کچھ انتظام ہو گیا, باڈی کا انتظام ہو گیا نا, اب روح کا انتظام کرنا ہے. فوراً آپ نے کیا کیا, مسجد نبوی کی بنیاد رکھی. مدینہ آنے سے پہلے قبا میں آپ نے پہلی مسجد کی بنیاد رکھی, اور اسی کے تعلق سے اللہ نے سورۃ توبہ میں فرمایا لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَن تَقُومَ فِيهِ, وہ مسجد جس کو آپ نے پہلے دن قائم کیا ہے
ज्यादा हक रखती है कि आप उस मस्जिद में जाएं और खड़ा हो, अल्लाह के बारगाह में इबादत और बंदगी के लिए खड़ा हो। ये कौन सी मस्जिद है? मस्जिद कुबा। मदीना आने से पहले मस्जिद कुबा पहली मस्जिद बनाई, और उस दिन को अल्लाह ने क्या फरमाया? अव्वलु यौम, पहला दिन है, ये तारीख का पहला दिन है। और वाकई माने में जिस इलाके में तौहीद परस्तों की एक सही मस्जिद आ जाए, तौहीद परस्तों की मस्जिद आ जाए, सलफियों के अहले हदीस की एक मस्जिद आ जाए, याद रखो वो इलाका मालामाल हो जाए नूर से, तौहीद से, रिसालत से, खिदमत खल से, तालीम और तरबियत से, हर चीज से मालामाल हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये देखो वहां से नूर फैलना चाहिए तो फैलता है। अल्लाह ने भी कहा यह पहला दिन है जहां तौहीद परस्तों की एक मस्जिद आ जाए, तारीख का पहला दिन वहां से शुरू हो जाता है, हिस्ट्री कायम हो जाती है, तारीख रच जाती है। और वाकई माने में इसी से इस्तदलाल करती हुई उमर रदियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा हिजरी कैलेंडर का आगाज हम इसी से करेंगे, क्योंकि अल्लाह ने इसी को कहा अव्वल यौम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी मसरूफियात और तकलीफों के बावजूद आपने मस्जिदों की तामीर की है, इससे मस्जिदों की तामीर, मस्जिदों को आबाद करना, मस्जिदों के फजीलतों का अंदाजा होता। मेरे भाइयों बातें बहुत दूर तक जा सकती है मस्जिदों को आबाद करने के सिलसिले में। अब आइए मैं आपके सामने ये अर्ज करूं कि हम मस्जिदों को कैसे आबाद कर सकते हैं। मस्जिदों की फजीलतें हमने मालूम कर ली है, मस्जिद का मुकाम और मर्तबा क्या है ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ने फरमाया अन्नल मसाजिद लिल्लाह, ये मस्जिद अल्लाह की है, मस्जिदों की निस्बत अल्लाह की तरफ करना ये इसकी फजीलत और बरतरी के लिए सबसे बड़ी बात है कि ये अल्लाह के घर है। और यहां पर अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करो, फला तदउ मअ अल्लाह किसी को अहदा, किसी को तुम यहां अल्लाह के साथ पुकारा मत किया करो, क्योंकि ये अल्लाह का घर है, यहां आने वाले अल्लाह के मेहमान होते हैं। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी बात है मेरे भाइयों। इसीलिए नबी ने फरमाया कि अहदुल बिका इल्लाह मसाजिदुहा, सबसे बेहतरीन सरजमीन रुए जमीन पर अगर है तो अल्लाह के घर ये मस्जिदें हैं, बेहतरीन महबूब सरजमीन है मेरे भाइयों। हज़रे निगरानी, हम मस्जिदों को कैसे आबाद कर सकते हैं? सबसे पहले मस्जिदों को आबाद करने के लिए मस्जिद की तामीर होनी चाहिए, जो तामीर हो उसी को तो आबाद होगी ना। तामीर करना है मस्जिदों को, और मस्जिदों को तामीर करना ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी खिदमत है मेरे भाइयों। मस्जिद से अदना ताल्लुक, अदना ताल्लुक ये आपके और हमारे आखिरत के लिए बहुत बड़ा सरमाया है। मस्जिद को सिर्फ आने जाने वालों की इतनी बड़ी फजीलत है, मस्जिद जो बना दे तामीर कर दे इनके लिए तो बड़ी बशारतें और फजीलतें हैं मेरे भाइयों। अल्लाह अकबर, कल देखो कयामत का मैदान होगा और अल्लाह तबरक तआला ऐलान फरमाएगा आईना जीरानी, मेरे पड़ोसी कहाँ हैं, मेरे पड़ोसी कहाँ हैं, उनको ढूंढ लाओ। आप में से हर इंसान अल्लाह के पड़ोसी बनना चाहेंगे? सब दिल में इरादा कर लें, हाँ बनेंगे ना इंशाल्लाह सब अल्लाह के पड़ोसी। कब? कल कयामत के मैदान में बनना है, जहां साए के लिए लोग तरस जाएं, सूरज करीब आ जाए, पसीने में तैरता हुआ नजर आए, प्यास में कलीचा मुंह को आ जाए, भूख से निढाल हो जाए, और आदमी इतना परेशान होगा कि ऐसे वक्त में अल्लाह के पड़ोसी, अल्लाह के अर्श का या अल्लाह का साया नसीब हो। आपको चाहिए अल्लाह का साया? चाहिए अल्लाह के अर्श का साया? चाहिए अल्लाह के पड़ोसी बनना है? अब आओ क्या करना है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, कल कयामत के मैदान में अल्लाह तबरक तआला ऐलान करेगा आए फरिश्ते ढूंढो मेरे पड़ोसियों को ढूंढो, आईना जीरानी मेरे पड़ोसी कहाँ है, मेरे पड़ोसी कहाँ है। फरिश्ते कहेंगे अल्लाह तेरे कोई पड़ोसी है क्या? कहा क्या? हाँ मेरे पड़ोसी है। आईना उम्मारुल मसाजिद, मस्जिदों को आबाद करने वाले कहाँ हैं? मेरे घर में आने जाने वाले, मेरे घर को आबाद करने वाले, मेरे घर में ताउन करने वाले, मेरे घर की तामीर करने वाले, मेरे घर में इबादतें करने वाले, मेरे घर की तामीर के लिए और उसकी तामीर और मरम्मत के लिए ताउन करने वाले ये मेरा पड़ोसी है, मेरे पड़ोसी है, उनको ढूंढ लाओ, उनको ढूंढ लाओ। अल्लाह अकबर, उनको ढूंढ के लाया जाएगा। और नबी ने क्या फरमाया, से बुखारी की रिवायत है, सब आतुन इदिल्लुहुम अल्लाह यौमा ला दिल्ला इल्ला दिल्लुह,
अल्लाह ताला कल कयामत के मैदान में सात तरह के लोगों को साया इनायत फरमाएगा, जिस दिन कोई साया नहीं होगा सिवाय अल्लाह के साये का। लोग कहते हैं अर्श का साया, बाज़ रिवायतों में मिलता अर्श का साया, राजे कौल के मुताबिक अर्श का साया नहीं बल्कि अल्लाह का साया। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है। अल्लाह का साया नसीब होगा कैसे लोगों को, रजुलुन कल्बुहु मुअल्लकुन बिल मसाजिद, वो इंसान जिसका दिल मस्जिदों से लगा हुआ है, मस्जिदों से जुड़ा हुआ है, उसको खास अल्लाह की इनायत, अल्लाह का करम, अल्लाह का साया नसीब होगा, अल्लाह के पड़ोसी भी होगा। अल्लाह अकबर। अगर सोचोगे मेरे पास तो इतने पैसे नहीं है कि मैं अल्लाह के घर एक तामीर करा दे सकूं, इतनी इस्तेदाद तो मेरे पास नहीं है, उतने की जरूरत नहीं है, हाँ उतना कर दो बहुत बड़ी बात है। क्योंकि नबी ने फरमाया जो जितना बनाएगा जैसे बनाएगा अल्लाह उसी तरह उसको बनाएगा। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब खलीफा थे, उन्होंने मस्जिद नबवी को शानदार बनाया। कुछ लोगों ने इतराज किया कि भाई इतने शानदार बनाने की क्या जरूरत थी। उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो अल्लाह के लिए घर बनाएगा अल्लाह उसी तरह मिसल उसी तरह बनाएगा। मैं अल्लाह के घर शानदार बनाऊंगा, अल्लाह ताला जन्नत में मेरा घर शानदार बनाएगा। हाँ, रियाकारी रिया नमूद ना हो, दिखावा ना हो, लेकिन मुसल्लियों के अच्छे इंतजाम के लिए अच्छी तरह ये करना अच्छी बात होती है। कुछ लोग कहते हैं ये मार्बल की क्या जरूरत थी भाई, इससे तो इसी पेंट करके लगा सकते थे, इतने महंगे क्यों। अब बताओ कि इसके अगर ना करते कितने बार पेंट करना पड़ता था। हाँ, एक तो मेयार भी है, खूबसूरती भी अच्छा भी है, और कितने बार पेंट का खर्चा आपको बच गया। हाँ, तो ये अच्छा ही तो है, हर तबर से अच्छा है। जो ये जरूरत है अच्छे मेयारी हो उसको फजूल खर्ची नहीं कहा जाता है, ये अच्छी बात होती है। तो याद रखो मेरे भाइयों, और एक रिवायत अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जिस हदीस को के मैंने खुतबा में सुना के बाद पढ़ी थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन बना लिल्लाह मस्जिदन वलौ कमिफसी कतात, अगर कोई इंसान अल्लाह के लिए घर बनाता है, अल्लाह के लिए घर बनाता है, वो घर भी कैसे है, एक कबूतर एक फाख्ते के घर के बराबर। कितना है एक कबूतर का घोंसला, कितना होता है, इतना, यानी एक ईंट भी नहीं, आधी ईंट, हाँ आधी ईंट के बराबर मस्जिद की तामीर में हिस्सा लेता है। अल्लाह ताला के पास कोई कमी नहीं है, अल्लाह तबरक ताला उसके बदले में जन्नत में उसके लिए महल बना देता है। سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته, अल्लाह के पास क्या कमी है। याद रखो मेरे भाइयों, अल्लाह तबरक ताला इस तरह का इंतजाम, इस तरह का जतन हमारे लिए करता है। और अल्लाह अकबर, ये मस्जिद, मस्जिद के जरिए से जन्नत के इतने रास्ते निकलते हैं, जन्नत के हजारों रास्ते मस्जिद से निकलते हैं। मस्जिद की तामीर करने वाला जन्नती है, मस्जिद को आबाद करने वाला जन्नती है, मस्जिद में आकर इबादत करने वाला जन्नती है, मस्जिद के खादिम और मुअज्जिन भी जन्नती है। बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह अकबर, चल रहे हैं जमीन पे और अल्लाह के रसूल को जन्नत में उनके पैर की आहट सुनाई दे रही है। ताज्जुब की, वापस आने के बाद पूछा कि बिलाल क्या करते हो, क्या तुम्हारा ऐसा अमल है कि मैंने जन्नत में तुम्हारे पैर की आहट सुनी है। अल्लाह अकबर, चल रहे हो जमीन पे लेकिन तुम्हारी आहट सुनाई दे रही है आसमान पे। अल्लाह अकबर। हाँ, याद रखो कहा कि कुछ नहीं, जब जब मैं अजान की इरादा करता हूं, दो रकात वजू बनाता हूं, वजू बनाने के बाद दो रकात नमाज पढ़ता हूं, कहा कि तो यही बात है, कल कयामत के मैदान में मुअज्जिन की गर्दन सबसे ऊंची होगी और कयामत, और जहां तक उसकी अजान की आवाज जाती है, हर चरिंदे परिंदे दरिंदे बेजुबान जानदार बेजान सब गवाही देंगे कि ये अजान दिया करते थे, अल्लाह इसको जन्नत में दाखिल फरमा। अल्लाह, ये मुकाम मरतबा मेरे भाइयों। मस्जिद की पाकी सफाई करने वाले वो भी जन्नती है। नबी ने फरमाया उरिदत अलैया उजूर उम्मती हत्ता अल-कुदात, मेरे ऊपर इन अमा मेरी उम्मत के नेकियों को पेश किया गया, यहां तक कि तिनका मस्जिद से उठा के बाहर करता है उस पर अल्लाह ताला अजर अजीम से नवाजता है। अल्लाह अकबर। एक औरत मस्जिद की झाड़ू लगाया करती थी, एक दिन नबी को नजर नहीं आई, नबी ने कहा है वो औरत, मस्जिद की झाड़ू लगाया करती थी। अल्लाह साहब अकराम ने कहा कि अल्लाह के रसूल रात में उनका इंतकाल हो गया है और हमने उनको दफन कर दिया रात में ही। कहा कि तुमने मुझे इत्तला क्यों नहीं की है, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं है। कहा कि रात बहुत तारीख थी,
इसलिए आपको तकलीफ देना नहीं चाह रहे थे। नबी ने कहा कि चलो मुझे बताओ उनकी कब्र कहाँ है। कब्रिस्तान गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कब्र के पास ठहरे, जनाजे की नमाज अदा की और उनके लिए दुआएं खैर करके आए। याद रखो ये मस्जिद के पाकी सफाई करने वालों का मकाम है। और मस्जिद में जो लोग ताउन करते हैं, हेल्प करते हैं, याद रखो मस्जिद की जमीन एक बार मस्जिद के लिए खरीदी गई, कयामत की सुबह तक वो मस्जिद की जमीन है, वहां पर अब दूसरी चीज कायम नहीं हो सकती है। शरीयत का मसला याद रखो, एक बार जो जमीन मस्जिद के लिए खरीदी गई वो ता कयामत मस्जिद की जमीन है, मस्जिद के लिए ही होगी। और अल्लाह अकबर, कयामत तक जितनी नेकियां वहां पर होगी, जितने लोग इबादत करेंगे, इस जमीन में हिस्सा लेने वाले को कयामत तक सवाब मिलता रहेगा। कितनी बड़ी बात है, अल्लाह अकबर, इतनी बड़ी बात है मेरे भाइयों। याद रखो मस्जिद से इतने सारे रास्ते निकलते हैं जन्नत में जाने के लिए, और जन्नत का रास्ता हासिल करना है अल्लाह के घरों को आ जाइए। अल्लाह के घरों का ये मकाम मर्तबा मेरे भाइयों कि अल्लाह तबरक तआला इसके जरिए से इंसान को आबाद करता है, इंसान को मालामाल करता है, इंसान को खुश करता है। और आज के मौजूदा दौर में फितने का दौर है, ईमान की हिफाजत बहुत जरूरी है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ रही है, बच्चों का ईमान सलामत नहीं रहेगा, बेदीन बन जाएगा। ऐसे में मस्जिदों में मकतब और मस्जिदों के जरिए से स्कूल कॉलेजेस शुरू करना बहुत जरूरी है। मस्जिद के माहौल से ही हमें आगे बढ़ना है ताकि बच्चों के सही अकीदे की तरबियत हो, सही मनहज और अकीदा उनके दिलो दिमाग में बिठाया जाए, और कल के दिन अगर वो बाहर कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाए तो ईमान का सौदा नहीं करेगा। या कोई लड़की जो अपनी इज्जत और इफ्फत का सौदा नहीं करेगी, उसको अल्लाह का डर रहेगा, उसके दिल में ईमान कूट कूट के भरा रहेगा, वो अकीदा और मनहज के पैकर बनेंगे। याद रखो ऐसे मौजूदा माहौल में मस्जिद की अहमियत में दो चार चलने लग जाती है और दुगनी हो जाती है उसकी अहमियत। ऐसे वक्त में हमें बहुत जरूरी है कि मस्जिदों की तरफ तवज्जो दे, मस्जिदों की तरफ ध्यान दे, मस्जिदों को आबाद करने की फिक्र करे, कोशिश करे मेरे भाइयों। और इसी गर्ज से आज रोये जमीन पर मस्जिदों को फैलाया जा रहा है। और अल्लाह अकबर, ये मस्जिदों से हर तरह के खैर का काम हुआ है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी को क्या क्या नहीं किया, हर काम आपने वहां से किया है। ये मस्जिद नबवी वक्त का मदरसा भी, मकतब भी, कॉलेज भी, यूनिवर्सिटी भी, अदालत भी, फैसले की जगह भी, सराय खाने, मुसाफिर खाना भी, हर तरह के सामान यहाँ पर मुहैया किया जाता था। अल्लाह अकबर, आज तक कुल्लियतुल हरम, हरम के नाम से मस्जिद नबवी में, हरम शरीफ में जो दर्स होता है, कॉलेज लेवल की दर्स होता है, वहां पढ़ के कोई पीएचडी कर सकता किसी यूनिवर्सिटी में। याद रखो मेरे भाइयों, ये मस्जिदों के दुरूस, ये मस्जिदों के मकतब, ये मस्जिदों से चलने वाले जो खैर के काम और तालीम तरबियत का इंतजाम होता है ना, असल इल्म यहीं से आता है। आप बहुत सारे सऊदी यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले लोगों से पूछ लीजिए, वो कहते हैं हमने मदीना यूनिवर्सिटीज में जो इल्म हासिल नहीं किया उससे बढ़ के मस्जिद नबवी के दुरूस से हमने इल्म हासिल किया। अल्लाह अकबर। और वाकई माने में कोई इंसान किसी मस्जिद के किसी इमाम के सुबह शाम के दुरूस को पाबंदी के साथ सुन ले, बड़ा इल्म उसको आ जाएगा, बड़ा फायदा उसको होगा। इसलिए मेरे भाइयों, मौजूदा हालात में हमें चाहिए कि मस्जिदों की अहमियत को समझकर ज्यादा से ज्यादा मस्जिदों को आबाद करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको इन कई सुनी बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इला आलमीन, सारे मुसलमानों की जान माल इज्जत आबरू दीन और ईमान अहलो अयाल की हिफाजत फरमाना। अल्लाह ताला जो मुसलमान जहां जैसे परेशान हाल है, अल्लाह उनकी परेशानियों से उनको नजात देना। इला आलमीन, जो मुसलमान बीमार है उनकी बीमारियों से शिफाई कुल्ली अता फरमाना। जो ज़ेरे इलाज है उनके इलाज को कामयाब बना देना। जो वफात पा चुके अल्लाह ताला उनकी बाल बाल मगफरत फरमाना। पसमंदागान को सब्र देना, अजर देना, नेमुल बदल अता फरमा देना। अल्लाह जो कारोबार में परेशान है उनके कारोबार को बहाल कर देना। जो बेरोजगार हैं उनको रोजगारी नसीब फरमा देना। जो बरसरे रोजगार हैं उनकी रोजी रोटी में बरकत अता फरमा देना।
इलामी जो औलाद है उनको औलाद की दौलत से मालामाल फरमाना, साहिब औलाद के औलाद को नेक और सौले बना देना, हमारे माँ और बहनों की हिफाजत फरमाना, हमारे मसाजिद मराकिज मदारिस की हिफाजत फरमाना, सारी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाना, हमारे उलमा उमारा जिम्मेदारान की हिफाजत फरमाना, इलामीन हमारे बाल बच्चों की और हमारे औरतों की हिफाजत फरमाना, सारे उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाना, हमारे कारोबार में बरकत अता फरमा देना, अल्लाह जब तक रखना, ईमान अमान के साथ रखना, खातिमा बिल खैर फरमाना, अल्लाह ताला जब इस दुनिया से हम जाएं, अल्लाह तो हमसे राजी हो जा, अल्लाह तो हमसे राजी हो जा, इसी हालत में जाएं और कब्र के सवालात में साबित कदमी अता फरमाना, कल हशर के मैदान में नबी की शफात और रफाकत नसीब फरमा के हौज कौसर से नबी के दस्ते मुबारक से पीना नसीब फरमाना, और जन्नतुल फिरदौस के आला इल्लीगीन में नबी की रफाकत के साथ जगह नसीब फरमा देना, उन जैसे अमाल की तौफीक अता फरमाना, हमारी खताओं और गलतियों को माफ फरमाना, और अल्लाह ताला हमारे नेक अमाल को कबूल फरमाना, जो कुछ मांगने से रह गया यहां मौजूद सारे मर्द खवातिन सबके दिलों की जायज मुरादों को तमन्नाओं को अपनी शान से नवाज देना, आमीन वाखर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हाजरीन, मैं आखिर में आपसे गुजारिश करने के लिए यहां पर आया हुआ हूं। सबसे पहले अल्लाह का शुक्रिया अदा करता हूं, अल्लाह के शुक्र के बाद आप इस मस्जिद के सारे जिम्मेदारान का तहदिल से शुक्रिया अदा करता हूं, मस्जिद खलीलुल्लाह अहल हदीस आर टी नगर के तमाम जिम्मेदार और मुसल्लियों की जानिब से आप तमाम मुसल्लीन तमाम यहाँ के मौजूद अवाम का और जिम्मेदारों का शुक्रिया अदा करते हुए आपके सामने ये गुजारिश करते हैं कि मस्जिद खलीलुल्लाह आर टी नगर में जो वाक़े हैं, मस्जिद खलीलुल्लाह के हमा जहद कारनामा किरदार और सरगर्मियाँ आप जानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह तहदीस नेमत के तौर पर ये रियाकारी के तौर पर नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद में मुख्तलिफ उलमाए किराम के दुरूस होते हैं, खुतबात हैं, वहाँ पर औरतों के लिए बड़ी उम्र के ख्वातीन के लिए दो साल आलिमा कोर्स हैं, बच्चों के लिए सुबह बच्चों के लिए शाम में असर से इशा तक मकतब का बेहतरीन निज़ाम है, मकतब में तकरीबन 400 बच्चे ज़ेरे तालीम हैं, 400 बच्चे ज़ेरे तालीम हैं, और हिफ्स का निज़ाम है, स्कूल से आने वाले बच्चे और बच्चियाँ मकतब में भी लड़के और लड़कियाँ अलग 6 साल से हमारे पास अलग हैं, और लड़कियों को पढ़ाने वाले सब के सब मालिमात ही है 6 साल से लेकर, और अलग पढ़ाई होती है, और बॉयज गर्ल्स के लिए अलग अलग हिप्स का इंतजाम है, कितने बच्चे बच्चियां स्कूल पढ़ते पढ़ते हमारे पास हाफिजा हाफिजा और हाफिज बन चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह से बैतुल माल का बेहतरीन निज़ाम और सिस्टम है जिसके जरिए से काफ़ी सारे काम हो रहा है, अभी 1 साल में अभी परसों का हिसाब है कि 1 साल में अल्हम्दुलिल्लाह बैतुल माल से तकरीबन 12 लाख का ताउन और हेल्प हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। तो क्या कि हर महीना 1 लाख के आसपास में एवरेज है, और उसके अलावा जो चंदे के जरिए से बैतुल माल में हेल्प किया जाता अपनों में और गैरों में भी हर तरह से अल्हम्दुलिल्लाह खिदमात हम लोग बीमारों में तालीम के लिए एजुकेशन के लिए और राशन पानी के लिए 3 चीज़ों में ज़्यादा जोर देते हैं, शादी ब्याह वगैरह में ज़्यादा हम लोग बैतुल माल से एंटरटेन नहीं करते हैं, ये बेसिक बुनियादी ज़रूरत तालीम इलाज और राशन पानी इसके लिए, तो इस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारे खदमात वहाँ से हो रही है आप जानते हैं, और अब मस्जिद का इहाता नाकाफी हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह, अभी जो कैपेसिटी है तकरीबन 2000 मर्द ख्वातीन व नमाज पढ़ सकते हैं, लेकिन गुज़िश्ता रमजान का ये हाल रहा, मैं रमजान में जुमा नहीं बोल रहा हूं, रमजान में तरावी का ये हाल रहा, तब सोची जुमा में क्या हाल होगा, तरावी में ये हाल रहा, मस्जिद का कोई कोना यहां तक के जो जगह खुश्क है, चाहे सीढ़ियां हो ऑफिस रूम हो यहाँ तक के सीढ़ियों के दरमियान के जो स्टेप्स हैं वहाँ हर जगह पर लोग नमाज पढ़ते रहें तरावी में, और जगह नाकाफी की बुनियाद पर बहुत सारे ख्वातीन खुसूसी तौर पर और मर्द वापस चले गए, तो मस्जिद के जिम्मेदारों ने सोचा कि मस्जिद को और एक्सटेंड करना है, तो मस्जिद के मशरिकी जानिब एक ज़मीन खरीदी गई है 30x45 यानी 1350 स्क्वायर फीट जमीन खरीदी गई है, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुनासिब रेट में मिली है, 70 लाख के आसपास में उसका बजट है 70 लाख, और आप जानते हैं कि उस जमीन के जो ओनर है वो गैर मुस्लिम है, हमने एग्रीमेंट कर लिया कुछ रकम देके, बहुत जल्द रजिस्ट्रेशन करना है और उसके लिए काफ़ी रकम दरकार है,
इसलिए आपकी खिदमत में आए हुए हैं। मस्जिद के अल्लाह के घर की जमीन की खरीदारी का मसला है, कयामत तक ये जमीन होगी, कयामत तक ये जमीन होगी, और आपके लिए कयामत तक ये सदका जारिया है। हर तरह के नेकियों में आप शामिल होंगे। छोटी छोटी बातों की इतनी फजीलत है, मस्जिद के लिए जमीन की खरीदारी में कितनी बड़ी बात है। आप में से हर एक अल्लाह के मेहमान बनना है, अल्लाह का साया हासिल करना है, अल्लाह के पड़ोसी बनना है, जन्नत में महल बनाना है, तो अल्लाह के वास्ते ताउन फरमाते जाए। जो जैसे कर सकते ऑनलाइन ट्रांसफर कर सकते हैं, अभी लिखा दे बाद में दे सकते हैं, किसी भी एतबार से या कुछ और चीजों से आप ताउन करना चाहते हैं, आपके ताउन के लिए हम अपील करते हैं। अल्लाह ताला आपके दुए अमाल को कबूल फरमाए, बाकी अमाल में बरकत दे, सेहत तो आफियत के साथ रखें। आमीन। आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।